नमस्कार दर्शक बंधुरा फिशिंग लाइन चैनले आपनादेर स्वागत जानाच्छि। एखन जे भिडियोटी देखছেন সেটি जोधपुर शहरे माछ धरार भिडियो। तो আমরা দেখব কি মাছ ওঠে এবং মাছের সাইজটা কি আছে। तो देखते থাকুন পুরো ভিডিওটি এবং যদি ভালো লাগে চ্যানেলটিকে লাইক শেয়ার সাবস্ক্राइब करते भूलবেন ना। वेलकम व्यूअर्स, फिशिंग लाइन चैनल में आप लोगों का स्वागत है। अभी जो वीडियो आप लोग देख रहे हैं ये जोधपुर शहर का वीडियो है, जहाँ पे ये आदमी एक मछली को पानी से उठाने का कोशिश कर रहा है। तो हम लोग देखेंगे कौन सा मछली है और मछली का साइज़ कैसा है। तो देखने के लिए देखिए पूरा वीडियो, और अगर अच्छा लगे तो चैनल को लाइक से सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। বৃষ্টি হয়েছে ওখানে, এখানে হয়েছে মোটামুটি।